Hi guys, welcome or welcome back to my channel. This is Glow Up with Sakshi, Sakshi Goyal. So I create a lot of content related to makeup, beauty, fashion and so much more. If you guys know that I'm obsessed with makeup and skincare, and so if you remember there was this sale going on, kyunki pichle maine sirf sale hi sale tha and I could not resist but ended up buying a lot of stuffs from, you know, Nykaa, Myntra, Amazon and even from brands official websites. And I just wanted to share a mini haul. Like, it's not going to be a mini haul because I have got a lot of products, but yeah, I'm gonna try to cut it short and I'm gonna just do the haul and not the product reviews, because if I try to speak about the product it will take a long time and the video will go longer. So I'm just gonna try to keep it as short as possible. I just hope that I will not have to create a part two of this, so I will try to keep everything in this video. So let's start with the products that I got from the brand's website. I'm quickly going to talk about the Conscious Chemist. So if you guys must know that Conscious Chemist is a skincare brand, I'm not going to go deep. I'm just going to share what I have purchased and what was the actual price of the product and how much I got it for. So Conscious Chemist was having a buy one get one sale on their website, and I heard their sunscreens are the new game changer. If you are a person who's addicted to sunscreen, I think you're going to love this one. So this is their Berry Bright Water Assistant Soothing Calming Non-Greasy Sunscreen with the SPF 50 and PA 4 times plus. So yeah, it gives you broad spectrum protection and I think it's really good. I love the packaging, I love the color, I love the fragrance and I totally love the product. For the detailed review, you can check out the description, because I am gonna link these and also I'm gonna link the review video down there. So yeah, do check that out. So yeah, one retails for $4.99, like both of them retails for $4.99. I got them on a buy one get one discount, so you can do the calculation, like $2.50 and $2.50 for each. So yeah, I think that's a great deal because I really love the sunscreen. Now let's just quickly talk about Amazon, because Amazon, I did do a lot of shopping, but in the beauty and skincare section I do have just two products, so I'm quickly gonna finish that up. The very first thing is the Mars Cosmetics eyeshadow palette. If you guys know, it's their new launch and they have come up with the city names over here. It's the Delhi one. Of course I'm a Delhi girl, so I had to get this one. The color is so pretty and it's a really travel friendly, like eyeshadow palette. It has all the eyeshadows, it has all the face related, you know, shades, so you can contour, you can blush, you can use the powder and highlighter, and also the colors. Look at the colors, they are pretty good. For the swatches, you will again have to wait for my Instagram reels or YouTube shorts. So if I talk about the price, it is for $3.99, but I got it for $3.47, like around 50 rupees discount. But yeah, I think that's a great deal because you're getting a very good palette and it is very travel friendly. Trust me, I've taken it to a lot of my trips and travels and I have enjoyed the palette a lot. Now let's talk about the pizza puff, like the beauty puff, which is very trending on the, you know, internet. So this is the pizza puff. It comes in a set of 7. Mera ek piece idhar udhar kahin gayab ho gaya, I'm not sure kahan rakha hua hai, but this retails for around $7.99, but you can easily find it on huge discount on Amazon. Like, you can check out the link in description. It's for $169. I mean, that is it. For $169, you're getting 7 puffs. Also, they have different shapes and sizes, so you can choose accordingly. Like, I like to go in with this one for my, for the dirty blender. I like to use this one for my concealer or the foundation products. Like, it's the same teardrop one. And then this one to bake under my eyes, and it's really good. It's really, you know, precise, so you can easily blend everything in. You even get a round shape. So yeah, all in all, you get a lot of shapes and sizes, so you can use accordingly. And I'm damn sure you're gonna love it. If you damp it and use your liquid products, you will definitely fall in love with the, you know, flawless base you will get using this blender. So yeah, check out the description for the link. Now moving on to products from Nykaa. So I've bought a lot of products from Insight Cosmetics. The very first thing is their primer, and it's a really good one out there. I really enjoy using this one. Maine ek tube already use karke khali kar diya hai, to isliye maine ye dusra backup order kiya hai. Then let's talk about their blushes. So I ordered their blushes as well. These are the two shades. So there is this 03 Dusty Rose and then this 06 Caramel Eclair. The swatches will be in my shorts or reels, so do make sure that you check out the Instagram reels or the YouTube shorts. And then I ordered a lipstick. So this is the lipstick. I don't know the shade name. Yeah, it's actually 20 Royal. So mujhe kafi pyara sa shade lag raha tha, red color ka. For the swatch, again you'll have to watch my short videos. Since I ordered a lot of products from Insight Cosmetics, they have sent me a free gloss. So it's their 03 Dazzle lip gloss, but mujhe kafi had tak lipstick jaisa hi lag raha hai. So again, for the swatch, you'll have to watch the short videos. Now moving on to the soaps. So I am a body wash type of person, but sometimes I like to use soaps. So here I got the soap bars from Fiamma. It's their gel bar, and inki khushbu itni zyada achhi hai. They retail for
₹100 बट मेरे को डिस्काउंट पे ₹60 ईच मिल गया, विच इज आई थिंक अ ग्रेट डील, बिकॉज एक बार मेरा काफी अच्छा चल जाता है 2 महीने तक आराम से, क्योंकि मैं बॉडी वॉश जनरली यूज करती हूँ. द डेज आई एम वेरी लेजी उस दिन आई ट्राई टू यूज सोप, अदरवाइज आई जस्ट स्किप यूजिंग सोप्स. बट टू बी ऑनेस्ट आई एम यूजिंग दिस वन करंटली, द मेंथॉल वन, एंड इट्स रियली गुड. इट्स वेरी मॉइस्चराइजिंग, द फ्रेग्रेंस इज अमेजिंग. मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट सोप, इट्स फ्रॉम वादी. इट्स देयर हैंडमेड सोप विद एसेंशियल ऑयल एंड इट वॉज आई थिंक फॉर ₹44 और फिर भी मुझे कुछ डिस्काउंट पे ₹35-37 पे मिल गया था, विच इज आई थिंक अ गुड डील. एंड अभी तक मैंने इसे यूज नहीं किया है, बट आई थिंक इट्स गोइंग टू बी ग्रेट बिकॉज इट हैज आलमंड्स इन इट, सो आई एम एक्सपेक्टिंग मॉइस्चराइजेशन फ्रॉम दिस. सो या आई एम गोना पोस्ट अबाउट दैट प्रीटी सून. नेक्स्ट आई गॉट पॉन्ड्स लाइट मॉइस्चराइजर, 200 ml product. It retailed for $3.99, but I got it for $2.37, so I thought it was a great deal. Next, I bought the anti-dandruff shampoo from Dove. It retails for $3.49, but I got it for $2.76. I think it was a great deal. Next, let's talk about the new brand from Priyanka Chopra, the Anomaly. So I got their dry shampoo. मुझे उनके shampoo conditioner पे थोड़ा you know reviews का doubtful था, because कुछ लोगों ने काफी अच्छे reviews दिए हैं, कुछ लोगों ने बहुत ही बेकार reviews दिए हैं. So मुझे risk नहीं लेना था, but किसी ने भी इसके बारे में कुछ गलत नहीं बोला था, like their dry shampoo, and I do like to you know use dry shampoo a lot, so I use the Batiz one, but it do give you know a little bit of white cast if you're not blending it properly. So they claim to be transparent, and I did give my hands on this one, so I tried this, and it definitely was transparent. If you see, yeah, so it was transparent. इसने मेरे बाल पे कोई भी रेसिड्यू नहीं छोड़ा. ब्लेंड करने का ऐसा बहुत ज्यादा नीड नहीं होता, थोड़ा सा कर लिया तो ठीक है, छूट गया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट बटीज वाले में आपको ब्लेंड करना ही पड़ता है, अदरवाइज वो व्हाइट व्हाइट पैच दिखता है एंड इट लुक्स वेरी वियर्ड. सो फार आई एम रियली एंजॉइंग द प्रोडक्ट. The fragrance is really good. If I talk about the price, it's quite expensive. Each retails for $8.20, but I got some discount, and matlab ispe already discount time, then I got a buy one get one offer also. So I think I bought each of these for $3.70 each. Next, I bought the Blue Heavens Oil Infused Micellar Water. It's a simple jo brand hai, uska mujhe micellar water kaafi pasand hai. Even in fact, Garnier ka bhi acha hai, but I wanted to try this one because isme aap dekhoge agar to isme like do alag alag particles hai. I think this is oil and this is the micellar water. Unko mix kiya gaya hai. Remove the waterproof makeup. तो मैं वैसे मेकअप तो कुछ खास वाटर प्रूफ यूज करती नहीं हूँ, बट मस्कारा मेरे कुछ कुछ वाटर प्रूफ होते हैं, इट गेट्स वेरी डिफिकल्ट टू गेट रेड ऑफ दैट. सो आई थिंक दैट्स द रीजन आई गॉट दिस वन. इट रिटेल्स फॉर $175, बट आई गॉट इट फॉर $123, एंड आई थिंक इट्स प्रीटी ओके. एंड ब्लू हेवन इज अ ब्रांड जो हम काफी ट्रस्ट करते आ रहे हैं काफी सालों से, एंड आई थिंक इसके बारे में रिव्यूज भी अच्छे सुने थे, तो लेट मी जस्ट ट्राई इट एंड आई कीप यू गाइस पोस्टेड. लास्टली आई गॉट प्रॉश के लिपस्टिक फ्रॉम नायका. मतलब मेरे ऑर्डर कंप्लीट हो गए थे, मैंने प्लेस भी कर दिया था. अगले दिन प्रॉश वालों ने सेल निकाल दिया बाय वन गेट वन का, तो मैंने फिर से दोबारा से ऑर्डर प्लेस कर दिया. एंड दैट्स द रीजन ये वीडियो काफी लेट आ रही है, बिकॉज सारे ब्रांड्स के प्रोडक्ट्स डिलीवर होने में अलग अलग दिन डिलीवर हो रहे थे. कुछ तो प्रोडक्ट्स हैं मुझे कल ही डिलीवर हुए हैं, तो दैट्स द रीजन आई गॉट सो लेट. बट प्रॉश के 2 लिपस्टिक्स मैंने ऑर्डर किए हैं, ये भी कुछ अच्छे इन्फ्लुएंसर्स ने रेकमेंड कर रखा था मुझे, एंड दैट्स द रीजन आई हैड टू गेट दिस. पहला इनका है 120 कॉफी डेट, एंड दूसरा इनका है वाइन ओ'क्लॉक 121. सो वाइन ओ'क्लॉक 121 को मैं स्वॉच कर लेती हूँ. आई नो मैंने कहा है कि मैं नहीं करूंगी स्वॉचेस, बट can't resist, you know. So ये कुछ ऐसा reddish सा you know shade है, and I think it's perfect for parties. And इसकी packaging भी कितनी pretty, you know, golden सी, काफी luxurious सी packaging करी है इन्होंने. So yeah, I love their packaging. And let's swatch the coffee date. ये brown color का थोड़ा shade है. Obviously coffee आप नाम से ही समझ रहोगे. और ये कितना pretty shade है. I mean ये everyday wear के लिए भी अच्छा है. Even in fact parties वगैरह में भी काफी अच्छा चल जाएगा आपको. But just loving the formula also. I'm not sure ये transfer proof है कि नहीं है. Like अभी तो ये ट्रांसफर हो रहा है थोड़ा सा, बट आई डोंट नो लिप्स पे कैसा सेट करता है. आई एम गोना पोस्ट द रिव्यू प्रीटी सून. नाउ वी आर डन विद द नायका हॉल, लेट्स डू द फॉक्सटेल वन. एंड ऑब्वियसली सेल हो और मैं फॉक्सटेल से कुछ ऑर्डर ना करूं, ऐसा हो ही नहीं सकता. आई लव दिस ब्रांड सो मच, मैं बता नहीं सकती कि कितना ज्यादा आई एम ऑब्सेस्ड विद देम. सो वेरी फर्स्ट थिंग इज आई गॉट देयर रैपिड ड्रॉप रिडक्शन. आई एम सो सॉरी गाइस, आई वाज नॉट एबल टू पोस्ट द रिव्यू. आई नो दैट रिव्यू वाज सपोज टू कम अप ऑन दिस वन, बट यू कैन सी मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि मैंने ये परचेज करा है, और इस वीडियो में अगेन मैंने दूसरी बार परचेज करा है. दैट मींस दैट आई एम कैन बी एंजॉयिंग द सीरम. सो या एंड देन आई गॉट द ड्यूई सनस्क्रीन. ये मैंने 2 ऑर्डर कर लिए थे बिकॉज आई थॉट व्हाई नॉट, क्योंकि ये काफी अच्छे सनस्क्रीन थे और मुझे इतना ज्यादा पसंद आ गया दैट आई एम गोना गिफ्ट माय फ्रेंड्स, माय ब्रदर एंड अ लॉट ऑफ पीपल, बिकॉज यार ये काफी अच्छा सनस्क्रीन. लाइक ट्राई द ड्यूई वन. मैट वाला मैंने ट्राई नहीं किया है, आई एम नॉट श्योर कि वो कैसा सेट करेगा, बट इफ यू आर समवन जिसको ड्यूई फिनिश पसंद है ना कि मैट, आई थिंक यू कैन डेफिनेटली ट्राई दिस वन. इट्स रियली गुड. एंड ऑब्वियसली द सेरामाइड मॉइस्चराइजर मेरी
third or fourth bottle, I don't even remember. I'm really obsessed with the product and you should definitely try this one. चलो price की बात कर लेते हैं. तो अगर इन सबकी मैं बात करूँ तो सबके अलग अलग prices है. कुछ 400 something के हैं, कुछ 500 something के हैं. But at the end जब मैं इसका total करती हूँ तो मेरे card पे ये 2230 का पड़ रहा था. But अच्छा खासा discount था वहाँ पर, तो ये मुझे 1349 में, like 1350 रुपए में मुझे ये सब कुछ मिल गया, like चार product. इसके साथ एक बहुत प्रिटी सा कैंडल भी आया था. दिस इज द कैंडल. कितना प्रिटी है, लाइक ये देखो वुडन बॉक्स में कितना एस्थेटिकली प्लीजिंग लगेगा. मुझे वीडियो शूट करने पे मैं कॉर्नर पे रख सकती हूँ, कितना प्यारा लगेगा. सो आई थिंक यू कैन डेफिनेटली ट्राई द ब्रांड. एंड या दीज वर द प्रोडक्ट्स आई ऑर्डर्ड फ्रॉम फॉक्सटेल. लेट्स मूव ऑन टू अदर प्रोडक्ट्स. लेट्स टॉक अबाउट प्रोडक्ट्स फ्रॉम purple.com. इस बार पहली बार मैंने purple.com से भी शॉपिंग की क्योंकि काफी अच्छे डिस्काउंट्स चल रहे थे. एंड मुझे डव का ये लिप बाम ट्राई करने का बहुत ज्यादा मन था बिकॉज ये कॉम्बो में आते हैं एंड ये एक्चुअली मैं आपको हर जगह पर ही मिल जाएंगे, बट पर्पल पे सबसे ज्यादा डिस्काउंट था. आई थिंक इट रिटेल्स फॉर 398. यस एंड आई गॉट इट फॉर 318. इस पर डिस्काउंट मुझे यूजुअली कहीं में दिखता नहीं है. अमेजोन पे भी रहता है तो बहुत कम ही रहता है. तो या आई थिंक 150 फॉर ईच इज अ रियली गुड डील. एंड लेट्स टॉक अबाउट द प्रोडक्ट. तो इसका खुशबू बहुत अच्छा है, इसका स्टे काफी अच्छा है, काफी अच्छे से हाइड्रेट करता है मेरे लिप को. एंड यू हाउ कैन यू नॉट ट्रस्ट डव? वी ऑल नो हाउ गुड द ब्रांड इज, सो आई थिंक इट्स अ प्रीटी गुड डील. 250 का ये ब्राउ जेल है ब्लू हेवन का, जो मुझे 162 रुपीज में मिल गया था. एंड ब्लू हेवन का ये ब्राउ जेल एक्चुअली काफी अच्छा है बिकॉज यू नो कि थोड़े जेल फॉर्म में भी है और इसका ऐसे ब्रश जो होता है ना स्पूली के जैसा है, तो इट गेट्स रियली इजी टू अप्लाई द प्रोडक्ट और आईब्रोज भी बहुत अच्छे से सेट हो जाते हैं. यू नो आई रियली लाइक दिस प्रोडक्ट एंड इसमें आई थिंक शेड्स भी आते हैं, तो यू कैन डेफिनेटली ट्राई योर हैंड्स ऑन दिस. मैं कुछ टाइम पहले से कॉसारेक्स के वो जो ऑल इन वन वाला मॉइस्चराइजर वो यूज करी थी, मुझे वो काफी पसंद आया, इसलिए मैंने उसका एक बैकअप ऑर्डर कर लिया बिकॉज वो खत्म होने वाला है. एंड ऑल्सो आई गॉट द सीरम दिस टाइम बिकॉज मेरा काफी टाइम से इस पे यू नो मन था इसको यूज करने का और ट्राई करने का. आई हर्ड कि ड्राई स्किन के लिए काफी अच्छा है, बट आई थिंक द डेज आई एम डूइंग अ डीप क्लेंजिंग और इस तरह से चीजें, तो ये मेरे लिए काम आएगा बिकॉज आई रियली लाइक टू यू नो यूज द शीट मास्क. सो इन दैट केस आई थिंक आई एम गोना एंजॉय दिस. एंड द सीरम वॉज फॉर 1450 बट आई गॉट इट फॉर 1160 एंड द क्रीम वॉज फॉर 1650 एंड आई गॉट इट फॉर 1320. आई थिंक इट्स अ गुड डील बिकॉज इतने अच्छे ब्रांड्स पे ना जल्दी से डिस्काउंट्स नहीं आते हैं. पर्पल पे आई गॉट द डिस्काउंट्स, आई हैड टू गेट दिस. फॉर माई हाइजीन पी सेफ का ये पैंटी लाइनर लाइक 199 का था और ये पी सेफ का क्रैम्प रोल ऑन भी 199 का था. एंड पीरियड्स पेन यू गाइज मस्ट नो कि इट किल्स. सो आई थिंक मैंने ये पहले यूज किया है एंड ये मुझे काफी पसंद आ गया था, बट वो मेरा गुम हो गया था तो आई हैड टू गॉट द अदर वन. एंड बाय वन गेट वन पे मिल गया तो आई थिंक 100 रुपीज ईच का मुझे ये मिल गया एंड आई थिंक इट्स अ गुड डील. तो मैं विटामिन सी ज्यादा यूज नहीं करती हूँ, बट गुड बैड्स का ये वाला विटामिन सी आई थिंक क्योंकि इसमें B3 भी है तो ये मेरे स्किन को काफी अच्छा हाइड्रेशन देता है और काफी अच्छा मेरे स्किन का ग्लो बूस्ट करता है. तो ये इट रिटेल्स फॉर 450 बट आई थिंक आई गॉट इट ऑन डिस्काउंट लाइक फॉर 338 रुपीज. सो या इट वॉज अ गुड डील फॉर मी. जी मैंने NYB का ये कंटोर स्टिक ऑर्डर किया, इट वॉज इन द शेड टॉफी एंड इट रिटेल्स फॉर 115 पर 81 रुपीज का मुझे ये मिल गया. काफी अच्छे रिव्यूज थे इसके, इवन इनफैक्ट पर्पल पे भी इसका काफी अच्छा रिव्यू था. यू कैन सी ऐसा कुछ ये दिखता है एंड पिगमेंटेशन काफी अच्छी है. आई थिंक मेरे स्किन टोन के हिसाब से भी ठीक है, लाइक बहुत ज्यादा डार्क भी नहीं, बहुत ज्यादा लाइट भी नहीं है. ये बात इफ यू नो देन इंस्टाग्राम पे काफी सारे इन्फ्लुएंसर्स ब्लॉक सेल्स होस्ट करते हैं, तो मैंने भी ब्लॉक सेल पे ये दो प्रोडक्ट ऑर्डर किए फ्रॉम वन ऑफ माई फ्रेंड्स. तो उन्होंने भी ऐसे ब्लॉक सेल चला रखा था एंड उनको क्योंकि ये PR वगैरह में प्रोडक्ट्स आते तो उनको काफी अच्छे प्राइस पे वो निकाल देते हैं. सो या द डॉडन की सेरामाइड मॉइस्चराइजर मुझे काफी टाइम से ट्राई करना था और ये मैं हमेशा यूजुअली सेल आने का वेट करती हूँ. इफ यू गाइज नो मी यू नो मी. सो इट वॉज फॉर 395 और 395 का ऑब्वियसली मैं फुल प्राइस उसको लेने वाली नहीं थी, बट सेल पे वो चला रहे थे तो उन्होंने 150 में इसे भेज दिया. दो ये सील में नहीं आया था, लाइक इसका सील खोला हुआ था बिकॉज ऑब्वियसली प्रोडक्ट रिव्यू के लिए उन्हें यूज करके थोड़ा बहुत यू ना दिखाना पड़ता है, बट आई ट्रस्ट हर एंड मुझे पता है कि वो मतलब प्रोडक्ट सैनिटाइज है, प्रोडक्ट में कोई प्रॉब्लम नहीं है. सो दैट्स द रीजन आई बॉट दिस फ्रॉम हर. मैंने ये 599 का स्टोव क्रीम फ्रॉम प्लम सिर्फ 199 में ले लिया उनसे बिकॉज वो सेल काफी अच्छी रहती है ब्लॉक सेल, अगर आपको ट्राई करना कर सकते हो. और प्लस ये पूरा सील पैकेज था तो मुझे ट्रस्ट इशू भी कोई नहीं आ रहा था. अलग अलग शेड्स में आते हैं, थोड़ा सा इसमें गोल्डन से शिमर्स हैं जो कि ब्लेंड करने के बाद बिल्कुल गायब हो जाते हैं आपके चेहरे से, बट आपके अंडरनीथ आप अगर इसको फाउंडेशन के लगाओगे बहुत प्यारा सा ग्लो छोड़ते हैं. प्लस इसकी खुशबू भी अच्छी है. जस्ट लुक एट द शाइन, पूरे मेरे हाथ पे ग्लो आने लग गया है.
That's the reason illuminating are very good. अगर आप कोई अच्छा heavy makeup कर रहे हो, कहीं weddings में जा रहे हो, कहीं heavy functions में जा रहे हो, तो I really enjoy using this. The product from Sotru, तो ये मैंने उनके खुद के official website से मंगाया है. दो मैंने जो products मंगाए, it originally retailed for 1267, but उनका कुछ discount चला था 849 में आप तीन products ले सकते हो. तो मैंने जो तीन products अपने bundle में add किया था, वो था पहला उनका acne pimple patch. मैंने कभी try नहीं किया था और अभी तक भी मैंने try किया नहीं है इसे. I really love the one from Urban Yog, और वो मैं काफी time से religiously use कर रही हूँ, but मैंने सोचा कुछ नए brand का भी try करते हैं, तो मैंने ये इनसे मंगा लिया. And then I ordered their daily moisturizing stick. It gets very convenient. सिर्फ आपको stick ऐसे open करना और apply कर लेना है जहाँ पे भी आपको patches हो रहे हैं या फिर dryness हो रही है. Dry skin वाले use कर सकते हैं. काफी hydrating, काफी cooling सा effect आपके face पे छोड़ देता है ये. अगर आपको summers में भी dry patches की problem है, I think you can try this on the go. आप लगा सकते हैं. And then इसके ऊपर से आप एक SPF stick लगा सकते हो. आपको पता होगा Sotru का SPF stick भी काफी अच्छा trend कर रहा है market में. And to be very honest, actually मैं it's a good product. मैं भी काफी अच्छे से use कर रही हूँ. आपने मेरी पिछली वीडियो में भी देखा होगा कि मैंने कार में जब मैं ट्रैवल कर रही थी, तो मैंने दो तीन बार इसको रीअप्लाई किया था, एंड मेरे स्किन को बिल्कुल भी इसने बल्कि नहीं किया. मुझे ऐसे हैवी हैवी सा फील नहीं दिया, बिल्कुल मैटिफाई कर देता था मेरे पूरे, यू नो, जो भी ऑयलीनेस होती थी उसको भी मैटिफाई करता था, और मेरे पोर्स भी थोड़े ब्लर आउट करता है. तो आई थिंक इट्स अ रियली गुड प्रोडक्ट. नेक्स्ट लेट्स टॉक अबाउट मीशो. तो मीशो पे मुझे बहुत ज्यादा ट्रस्ट है नहीं. मैं प्रोडक्ट से बहुत डर डर के ऑर्डर करती हूँ. तो मेरे साथ दो तीन बार ऐसे हो भी चुका है कि मैंने कोई प्रोडक्ट ऑर्डर किया है, 15 दिन हो गए, 20 दिन हो गए, और वो डिलीवरी नहीं हुआ. एंड जब मैं वेबसाइट पे जाती हूँ चेक करने की क्या हुआ एग्जैक्टली, तो वहाँ पे अच्छे से कुछ मेंशन भी नहीं रहता है. फिर आप थोड़े दिन बाद चेक करो तो पता चलता है कि आपका प्रोडक्ट कैंसिल हो गया है. मतलब विदाउट इवन इन्फॉर्मिंग मी, एक टेक्स्ट मैसेज नहीं आया, कॉल नहीं आया. आई एम जस्ट वेटिंग फॉर माई प्रोडक्ट एंड मेरा प्रोडक्ट कैंसिल हो चुका है. मुझे बिल्कुल पता भी नहीं चलता है. तो ऐसे ही मेरे साथ हुआ. तो मैंने ऑर्डर किया था वो आइस ग्लोब, अगर आपने देखा होगा काफी ट्रेंड कर रहा है. और इवन इनफैक्ट पिछले वीडियो में मैंने शो किया था कि मैं मिनी सोसे लेकर आई थी. वो काफी छोटू सा था, टाइनी सा था, तो मैंने अंडर आइज के लिए उसको रखा था. इतना अच्छा लगा कि मुझे फेस के लिए भी चाहिए. तो मैंने मीशो से ऑर्डर किया एंड वो कैंसिल हो गया. और मैं वेट करती रह गई, सेल पार भी हो गया, मैं वेट करती रह गई. बट फाइनली मैंने दोबारा ऑर्डर किया एंड फॉर 260 रुपीज आई गॉट द पैक ओवर हियर. ये कुछ इस तरह की पैकिंग में आता है. काफी अच्छी पैकिंग थी, मुझे काफी पसंद आया. और इस तरह से ये दोनों ग्लोब्स इसके अंदर हैं. एंड मुझे सबसे अच्छी बात ये लगी कि मेरे पास ऑलरेडी पिंक कलर में था और ये भी मुझे पिंक कलर में रिसीव हो गया. बिकॉज उसमें आपको ना कलर चूज करने का ऑप्शन नहीं होता है. तीन कलर उनके पास होते हैं, पिंक, ब्लू एंड व्हाइट. उसमें से रैंडमली कुछ भी भेज देते हैं एंड मुझे ये रिसीव हुए. इसमें भी ग्लिटर पार्टिकल्स है ना, वो थोड़े कम है कम्पेयर टू द मीशो वन, बट इसमें थोड़े से हैं. अगर आप ध्यान से देखोगे तो थोड़े थोड़े आपको ऐसे पार्टिकल्स दिखेंगे ग्लिटर के. बट मैंने इसे अभी दो तीन बार यूज कर लिया और ये काफी अच्छा है. लाइक यू नो, मैं ऐसे ऐसे करके फ्रिज में रख देती हूँ मैं इसको थोड़ी देर के लिए. प्लीज फ्रीजर में मत रखा करो, ये चीजें टूट जाती है, खराब हो जाती है, बहुत डेलिकेट है. आपको यूज करना है उसके 10 मिनट्स पहले आप फ्रिज में रख दो, ये ठंडा हो जाएगा, उसको यूज करना है. आपको इसको जमने नहीं देना है. अगर ये जम गया ना पानी, तो फिर समझ लो ये ग्लोब टूट जाएगा. बिकॉज ये एट द एंड ऑफ द डे ये कांच है, तो ये टूट जाएगा. तो इसको सिर्फ ठंडा करना है और यूज करना है. सो या आई रियली लाइक दिस. फॉर 260 रुपीज आई थिंक इट्स डेफिनेटली अ ग्रेट डील. फॉर द लिंक चेक आउट द डिस्क्रिप्शन. Now let's talk about the products from Myntra. So, जो सबसे पहली चीज थी वो थी एक योगा पैंट. मैंने ब्लिस क्लब का ये काफी ट्रेंडिंग योगा पैंट देख रही थी. लाइक हर जगह इंटरनेट पे, आप चाहे कोई भी वेबसाइट खोल लो, चाहे कोई भी सोशल मीडिया खोल लो, हर जगह एड चल रही है इसकी, हर जगह वेबसाइट पे पॉपअप हो जाता है. बट मुझे काफी एक्सपेंसिव लगता है बिकॉज इट रिटेल्स फॉर 2249 समथिंग लाइक दैट. बट थैंकफुली मुझे Myntra पे डिस्काउंट में मिल गया था. 1350 में मुझे ये डिलीवर हो गया था. एंड जस्ट आई लव द एक्सपीरियंस. जो इनका अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस था वो इतना प्रिटी था. मतलब इतने सारे कार्ड्स वार्ड इन्होंने भेजे हैं, सब कुछ इसमें है. और फिर उसके बाद ये कितना प्यारा सा ऐसे पेपर में रैप करके इन्होंने भेजा है, काफी प्रिटी है. एंड टू बी ऑनेस्ट मैंने ऑलरेडी ट्राई कर लिया है और ये इसका फैब्रिक बहुत अच्छा है. इसमें वो बिल्कुल भी यू नो लिंट वाली प्रॉब्लम नहीं आ रही है जो यूजुअली मुझे अपने जिम पैंट्स में आती है कि थोड़े थोड़े लिंट क्रिएट होने लगते हैं. अभी तक मैंने इसे वॉश नहीं किया तो मैं वो एक्सपीरियंस तो नहीं दे पाऊंगी. बट टॉक अबाउट द फिट एंड एवरीथिंग, काफी अच्छा फिट है, काफी कंफर्टेबल है. मुझे इसको पहन के लॉन्ज वेयर में भी मैं इसको पहन के रहती हूँ. मतलब जरूरी नहीं कि जिम जा रहे हैं या वॉक जा रहे हैं तभी पहनना है, मैं घर पे भी पहन के आराम से रिलैक्स करती हूँ. बहुत ही कंफर्टेबल है, बिल्कुल भी इसमें कैमल्टो वाली प्रॉब्लम नहीं है. मेरा सिर्फ एक ही कंप्लेन है इनसे, ये जो सामने इन्होंने ऐसे रिप बना दिया ना, वो रिप अगर ये नहीं देते तो आई थिंक ज्यादा अच्छा होता. बट दे क्लेम कि ये रिप है ही उसी वजह से कि वो कैमल्टो वहां पे ना दिखे, खराब ना लगे. बट ये उतना माइंड नहीं कर रहा है ये चीज. बट लव द पॉकेट्स बिकॉज काफी अच्छे से फिट हो जाती है. मेरा कार कीज, मेरे फोन, इवन इनफैक्ट कि मेरे भाई का और मेरा फोन मैं दोनों भी एक साथ रख सकती हूँ. तो काफी अच्छा स्टोरी सा पॉकेट है, काफी अच्छी क्वालिटी है, स्ट्रेचेबल भी है मटेरियल, काफी बॉडी हगिंग भी है. आई रियली लव द क्वालिटी.
नेक्स्ट इफ यू नो आई एम एडिक्टेड टू टोनर और मुझे टोनर भी जैसे मैं सनस्क्रीन होल्ड करती हूँ मैं टोनर भी होल्ड करने लगती हूँ, तो मैंने पिलग्रिम का ये टी ट्री टोनर ऑर्डर किया है क्योंकि मुझे बीच में काफी एक्ने होने लग गए थे एंड आई वॉन्टेड सम प्रोडक्ट जिसमें टी ट्री हो। इट रिटेल्स फॉर 300 बट आई गॉट इट फॉर 144, सो अराउंड 50% का डिस्काउंट था। आई थिंक इट वॉज अ ग्रेट डील। ये मैंने नेक्स्ट शावर मोज लिया डव का, ये काफी ट्रेंडिंग प्रोडक्ट है और काफी लोगों ने इसकी तारीफ की है एंड यू नो गाइज मुझे कितना पसंद है यू नो शार जेल्स, और फिर अभी तो मैंने फियामा का वो बार भी ऑर्डर कर लिया है, तो मूव क्यों नहीं, बिकॉज आई लव यू नो टेकिंग शार्स और अच्छे अच्छे नए नए प्रोडक्ट्स मुझे और ज्यादा अट्रैक्ट करते हैं, यू नो दिन में दो बार भी नहा लूं मैं ऐसा, और कभी कभी आई गेट लेथार्जिक, बिल्कुल आने का मन नहीं कर रहा है, तो इस तरह के प्रोडक्ट्स होते हैं उस टाइम मुझे मोटिवेट करते हैं कि जाओ साक्षी नहा लो। सो दिस वाज फॉर 349 एंड आई गॉट इट फॉर 245, आई थिंक इट वाज अ प्रीटी ओके डील। तो या इट कंटेन्स कोकोनट ऑयल, तो आई एम एक्सपेक्टिंग कि ये काफी अच्छा मॉइस्चराइजेशन देगा मेरे बॉडी को। सो या मैंने ऑर्डर किया ये रेने का सी मी शाइन लिप ग्लॉस, पिंक पावाओ के नाम से है इसका शेड एंड अभी मैंने ये अपने एक लिपस्टिक के ऊपर ही अप्लाई किया हुआ है, मतलब मैंने माइग्लैम का एक लिपस्टिक लगाया था थोड़ा सा टिंट करके और उसके ऊपर से मैंने ये अप्लाई किया है। क्या सही स्टे है इसका, क्या तगड़ा पिगमेंटेशन है इसका, मतलब क्यूट सा है, पर्स में भी अट जाता है और जस्ट लुक एट दैट। पिंक की बारबी वाला जो ट्रेंड चला था ना अभी बिल्कुल एप्रोप्रिएट था ये उस टाइम के ट्रेंड के लिए एंड काफी अच्छी पिगमेंटेशन है यार, और मुझे लगता है ना कि थोड़ा सा ट्रांसफर होता है ये, तो उस हिसाब से सोच कर ना, और यूजुअली जो ग्लॉसेस होते हैं वो ट्रांसफर करते ही हैं, तो यू कैन नॉट एक्सपेक्ट मच। इट रिटेल्स फॉर 350 बट डेफिनेटली मुझे डिस्काउंट में मिला था। नेक्स्ट वॉज दिस स्विस ब्यूटी का किस कैंडी लिप बाम और ये काफी अगेन ट्रेंडिंग सा है मार्केट में। इट रिटेल्स फॉर 99, मुझे 60 रुपीज का मिल गया था मिंत्रा पे, इसका स्वॉच पे मैं दे देती हूँ बिकॉज ग्लॉसी टाइप का ही है, आप आराम से इसको लिपस्टिक पे भी लगा सकते। डू नॉट एक्सपेक्ट दिस पिगमेंटेशन टू कम ऑन योर पिंक लिप्स, थोड़ा सा अगर डार्क लिप्स होगा तो ही आएगा, ये पता नहीं क्यों ऐसा है बट पिंक लिप्स पे मेरे ये बिल्कुल भी, मतलब मेरे लिप्स थोड़े पिंक है तो ये बिल्कुल भी शो अप नहीं करता है ये वाला शेड, मे बी दूसरे शेड्स करे बट ये शेड उतना शो नहीं करता है। बट इफ आई टॉक अबाउट द ग्लॉस एंड इफ आई टॉक अबाउट द लिप बाम इन जनरल, क्वालिटी काफी अच्छी है, स्टे काफी अच्छा है, रियली गुड। नेक्स्ट वाज सम ट्रैवल फ्रेंडली आई शैडो पैलेट्स फ्रॉम मेकअप रेवोल्यूशन एंड ये दो शेड्स हैं इनके अचीव एंड बिलीव, इसके स्वॉचेस मैंने ऑलरेडी इंस्टाग्राम के रील पे पोस्ट कर दिया, मैंने लिंक इट इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स बिलो, सो मेक श्योर यू चेक दैट आउट। इट रिटेल्स फॉर 499, आई डोंट नो हाउ कम मुझे डिस्काउंट पे 99 ईच मिल गए एंड 99 ईच फॉर मेकअप रेवोल्यूशन प्रोडक्ट, आई थिंक इट्स अ स्टील डील। नेक्स्ट इज द मूड ग्लैम पैलेट, सो इट्स द पार्टी टाइम शेड एंड ये काफी यू नो ट्रैवल फ्रेंडली पैलेट है अगेन एंड इसके शेड्स भी काफी अच्छे हैं, यू कैन यूज इट फॉर योर ब्लश, योर हाईलाइटर, कंटूर एंड एवरीथिंग एंड इवन फॉर योर आई शैडोज एज वेल, सो इट्स अ रियली ग्रेट पैलेट, यू कैन डेफिनेटली ट्राई दिस वन आउट। इट वॉज फॉर 800 समथिंग बट आई अगेन गॉट इट ऑन डिस्काउंट, लाइक 300 समथिंग के लिए मुझे डिस्काउंट में मिल गया, मैंने मेंशन इट हियर, मैं भूल गई हूँ एक्चुअल प्राइस। लास्टली फ्रॉम मिंत्रा आई गॉट द शीट मास्क लाइक इन द पैक ऑफ 10, तो ये 1000 रुपीज का रिटेल करता है, इनके अलग अलग वेरियंट्स हैं इसमें, बट आई गॉट इट फॉर 360 रुपीज, आई थिंक इट्स अ ग्रेट डील, मतलब 360 रुपीज में मिंत्रा पे मिल गया मुझे। लास्टली आई गॉट डॉट इन की का सनस्क्रीन, आई ऑल्सो गॉट द वाटरमेलन एंड द विटामिन सी, द बोथ वायरल सनस्क्रीन, सो देर वॉज दिस बाय वन गेट वन ऑफर गोइंग ऑन एंड इट रिटेल्स फॉर 495 ईच, सो आई गॉट ईच फॉर 250 एंड आई रियली एंजॉय यूजिंग दिस वन, वो विटामिन सी वाला आई थिंक आई हैव गिफ्टेड समवन एल्स, सो उसका आई एम नॉट श्योर कि वो कैसा है बट दिस इज करेंटली आई एम यूजिंग दिस वन एंड इट्स रियली गुड। एंड या गाइज दैट वॉज इट फॉर द वीडियो, काफी लॉन्ग वीडियो हो गई थी, आई थॉट कि मुझे पार्ट टू बनाना पड़ेगा बट मैंने ट्राई किया कि सारा इसी में कवर कर दूं। आई सी यू गाइज नेक्स्ट फ्राइडे, बाय।